Welcome, students, to lecture number one, part four. So now that you have gotten a pretty thorough introduction to internet networking and the various devices that populate an internet network, it's time to head into exploring the internet networking models. The OSI reference model breaks this approach into layers. ISO, OSI, and soon you will hear about iOS. Just remember that the ISO created the OSI and that Cisco created the internet networking operating system iOS. Let's first talk about the history of internet networking models. When networks first came into being, computers could typically communicate only with computers from the same manufacturers. For example, companies ran either a complete BCNet solution or an IBM solution, never both together. While in the late 1970s, the Open System Interconnection, OSI, reference model was created by the International Organization for Standardization, ISO, to break through this barrier. The OSI model was meant to help vendors create interoperable network devices and software in the form of protocols so that different vendors' networks could work in peaceful accord with each other. Anyway, the OSI model is the primary architectural model for networks. It describes how data and network information are communicated from an application on one computer through the network media to an application to another on another computer. The OSI reference model breaks this approach into layers. A reference model is a conceptual blueprint of how communication should take place. So we are discussing the layered approach. Why is it feasible to have a layered approach? It addresses all the processes required for effective communication and divides them into logical groupings called layers. When our communication system is designed in this manner, it's known as a hierarchical layered architecture. So layered architecture jo hota hai wo kafi zyada beneficial hota hai, kafi fayde iske hote hain. इसमें लेट्स सपोज हम एग्जांपल ले लेते हैं कि भैया हम एक कंपनी सेट करना चाहते हैं. तो कंपनी सेट करने के लिए आप प्लान्स करते हो, ठीक है, होमवर्क करते हो, मुख्तलिफ टीम्स को आप इकट्ठा करते हो, आइडियाज़ लेते हो, ठीक है, डिस्कशन होती है, फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क होता है, टाइम लिमिट डिफाइन किया जाता है, कॉन्स्टेंट्स लगाई जाती है, वर्किंग को डिफाइन किया जाता है, फिर आपस में शेयरबिलिटी की बात होती है कि किसका वर्क किसके ऊपर डिपेंड करता है, किसकी आउटपुट जो है वो किसकी इनपुट बनेगी, डिपेंडेबिलिटी की बात की जाती है और डोमेन्स को डिफाइन किया जाता है. तो ये तमाम सारी चीज़ें जो है लेयर्ड अप्रोच को रिप्रेजेंट करती है. तो लेयर्ड अप्रोच बेहतरीन होती है. तो नेटवर्क जो रेफरेंस मॉडल्स है जो सबसे बेहतरीन या जो मेजर है वो ओएसआई मॉडल है, वो एक लेयर्ड अप्रोच. रेफरेंस मॉडल्स के फायदे क्या हो सकते हैं, व्हाई वी शुड हैव अ रेफरेंस मॉडल. द ओएसआई मॉडल इज हायरार्किकल एज यू नो, एंड देयर आर मेनी एडवांटेजेस दैट कैन बी अप्लाइड टू एनी लेयर्ड मॉडल. बट एज आई सेड, द ओएसआई मॉडल्स प्राइमरी पर्पस इज टू अलाउ डिफरेंट वेंडर्स नेटवर्क टू इंटरऑपरेट. In addition to this, we have a list of some of the more important benefits of using the OSI layered models. Number first, it divides the network communication process into smaller and simpler components, facilitating component development, design, and troubleshooting. In addition to this, it allows multiple vendor development through the standardization of the network components.
It encourages industry standardization by clearly defining what functions occur at each layer of the model. It allows various types of network hardware and software to communicate. Finally, it prevents changes in one layer from affecting other layers to expedite development. तो ये तमाम जो थे ये हमारे पास डिफरेंट एडवांटेजेस है एक रेफरेंस मॉडल को यूज़ करने के लिए. जैसे हमने साथ में बात की कि दिस इज़ लाइक अ ब्लूप्रिंट, ठीक है, सारी चीज़ें जो होती है वो डिफाइन हुई होती है. हम लोग जनरलिटी में बात करते हैं, जनरल टर्म्स में बात करते हैं, स्पेसिफिक नहीं होते. जब भी इस रेफरेंस मॉडल को इम्प्लीमेंट किया जाता है, जैसे TCP/IP है, तो उसमें जनरल टर्म्स को स्पेसिफिक टर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है. वर्किंग थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती है, लेकिन जो जनरल प्रिंसिपल्स है, रूल्स है, वो तो सबके लिए सेम होती है. तो कोई भी वेंडर जो है उसको रीड करके अपनी प्रोडक्ट वो बना सकता है, अनलेस एंड अनटिल कि वो उन रूल्स और प्रोटोकॉल्स के साथ कन्फॉर्मिटी उसकी हो. सो लेट्स टॉक अबाउट द OSI रेफरेंस मॉडल, ठीक है. OSI रेफरेंस मॉडल प्रोवाइड्स अ वे फॉर द डेटा ट्रांसफर बिटवीन डिस्परेट होस्ट रनिंग डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम्स लाइक यूनिक्स यूनिक्स होस्ट, विंडोज मशीन्स, मैक्स, स्मार्टफोन्स एंड सो ऑन. इट्स अ लॉजिकल मॉडल, रिमेंबर इट, इट्स अ लॉजिकल मॉडल, नॉट अ फिजिकल वन. इट इज़ नॉट प्रेजेंट इन इम्प्लीमेंटेड फॉर्म. A set of guidelines that developers can use to create and implement applications to run on a network. It also provides a framework for creating and implementing network standards, devices, and networking schemes. The OSI has seven different layers divided into two groups. अभी आप देखेंगे भी कि ये लेयर्स जो सात लेयर्स है ये कौन कौन सी है. इसको दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है. ऊपर की जो तीन लेयर्स हैं, ठीक है, उनका काम क्या होता है कि एंड स्टेशंस के साथ कैसे कम्युनिकेशन कैसे करनी है यूजर्स ने आपस में. जो नीचे के चार लेयर्स है, ठीक है, उन्होंने इस चीज़ का ध्यान रखना है या इस चीज़ को कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है के एंड टू एंड डेटा को कैसे ट्रांसमिट करना है. तो लेट्स हैव अ लुक एट द सेवन लेयर्स. इन ऑर्डर टू मेमोराइज इट, सम पीपल लाइक टू यूज अ निमोनिक टू रिमेंबर द सेवन लेयर्स, सच एज ऑल पीपल, ऑल ए पीपल बी सीम टू नीड डेटा प्रोसेसिंग, ठीक है. बट यू कैन ऑल्सो यूज द वर्ड APS, APS, TNDP. आपने इसको याद रखना है तो दो ये मुख्तलिफ तरीके हैं आप इसको वो कर सकते हैं. और ये सात लेयर्स है, ठीक है. टॉप लेयर जो है वो हमारे पास एप्लीकेशन लेयर है, विच इज लेयर सेवन, कंसिडर्ड एज लेयर सेवन. प्रेजेंटेशन लेयर है, फिर सेशन लेयर है, ट्रांसपोर्ट लेयर है, नेटवर्क लेयर है, डेटा लिंक लेयर है और फिजिकल लेयर है. अब ये तमाम जो लेयर्स है इनके अपने अपने वर्किंग है, फंक्शंस है, इन मुख्तलिफ प्रोटोकॉल्स इसके ऊपर काम करते हैं. और आगे जाके लेक्चर नंबर 2 में इंशाल्लाह हम इसको देखेंगे कि इन लेयर्स पे कौन कौन से प्रोटोकॉल्स होते हैं, उनकी वर्किंग क्या है और क्या क्या फंक्शंस ये परफॉर्म करते हैं. ब्रीफली अभी मैं आपको बताऊंगा भी इनके लेयर्स पे जो मुख्तलिफ फंक्शन परफॉर्म होते हैं, लेकिन डिटेल में हम लोग इसको लेक्चर नंबर 2 में देखेंगे. तो दीज आर द सेवन लेयर्स ऑफ OSI रेफरेंस मॉडल. यहाँ तक हमारा पार्ट 4 था, ठीक है, लेक्चर नंबर 1 का, जिसमें हमने लेयर्ड अप्रोच की बात की, रेफरेंस मॉडल्स की बात की, फ़ायदे उनके बताए. फिर हम आगे जाके हमने बताया कि OSI रेफरेंस मॉडल है, ठीक है, और लॉजिकल है, फिजिकल नहीं है. तो अगले लेक्चर नंबर 1 के पार्ट 4 में अभी हम बात करेंगे इसके लेयर्स के फंक्शंस की. थैंक यू.